أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار صدق الله العظيم سورة آل عمران کی دو آیتیں پڑھی گئی ہیں آیت نمبر 16 اور 17 ان آیتوں کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے بندی کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لائے ہیں بس ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے وہ بندے صبر کرتے ہیں سچے ہیں فرما بردار ہیں صدقہ کرتے ہیں اور صبح کے وقت یعنی سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں اس سے پہلی والی آیتوں میں آخر میں ہماری بات یہ ہوئی تھی کہ عیسائیوں کا جو وفد نجران سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا ان میں جو علماء تھے ان کے پادری تھے وہ لوگ بھی جانتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں نہ وہ خود خدا ہیں نہ خدا کے بیٹے ہیں اس کے باوجود وہ لوگ اس وجہ سے ایمان نہیں لاتے تھے کہ اگر ایمان لے آئیں گے تو بادشاہوں کی طرف سے ان کو جو نوازا جاتا تھا ان کو جو مال و دولت تحفے ہدیے ملتے تھے وہ بند ہو جانے کا ان کو خطرہ تھا اس لیے وہ ایمان نہیں لاتے تھے تو گزشتہ کل کی آیت میں ہم نے سنا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ترغیب دے رہے ہیں قل اونبئکم بخیر من ذلکم کہ جو چیزیں تم سے چھوٹ نہیں رہی ہیں اس سے اچھی چیزیں میرے پاس کہ تم ایمان میں داخل ہو جاؤ تو تم کو جنت ملے گی ایسے باغات ہوں گے کہ جس کے اندر سے نہریں جاری ہوں گی اس میں ہمیشہ تم رہو گے صاف ستھری پاکیزہ اور طیب عورتیں ملے گی اور سب سے بڑی چیز اللہ رب العزت کی رضامندی حاصل ہوگی تو پھر اللہ کبھی آپ سے ناراض نہیں یہ ان کو دعوت تھی آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا واللہ بصیر بالعباد کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے غافل نہیں یعنی یہ تو عیسائیوں کو دعوت تھی یہودیوں کو دعوت تھی مشرکین مکہ کے لیے دعوت تھی لیکن جو بندے پہلے سے ایمان لے آئے ہیں ان سے بھی اللہ رب العزت غافل نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت نوازیں گے وہ بندے جو پہلے سے مسلمان ہو چکے ہیں اس آیت کے اترنے سے پہلے اب وہ ایمان میں آگے ترقی کر رہے ہیں ترقی کرتے کرتے ان کا ایمان کامل ہوگا اور مفتی سعید صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ ایمان کامل ہونے کے لیے یہ پانچ چیزیں ضروری ہیں جو اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہے صبر ہے صدق ہے یعنی سچائی اسی طرح اللہ کے راستے میں خرچ کرنا والقانتین یعنی عبادتوں میں خشوع اور خضوع اخلاص اور للہیت اور صبح کے وقت استغفار کرنا یہ چیزیں بندوں کے ایمان کو کامل بنا دیتی تو ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے احوال بیان کیے اس آیت کے اندر بھی لفظ ہے ربنا اننا آمنا قرآن کریم میں جہاں جہاں دعائیہ کلمات ہیں جہاں اللہ سے کچھ مانگا گیا ہے وہاں لفظ آیا ہے ربنا اگر ہم کو یہ شوق ہو کہ ہم عربی دعائیں مانگیں اور قرآن کی دعائیں مانگیں قرآن میں جو ہے وہ تو قرآن میں جہاں جہاں ربنا ربنا آیا ہے ان دعاؤں کو ان آیتوں کو یاد کر لینا چاہیے ربنا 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 کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں آمین نہیں بولنا ہے
ये बात ध्यान रख। इसके अलावा जो मकाम आते हैं जहाँ रब्बना रब्बना से आयतें शुरू होती हैं वहाँ दुआ कीजिए, और जब रब का लफ्ज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए इस्तेमाल किया जाता है अल्लाह तआला बहुत खुश होते हैं, बहुत खुश होते हैं। एक रिवायत नकल की गई है कि जब बंदा तीन मर्तबा कहता है या रब या रब या रब, ए मेरे परवरदिगार, रब यानी पालन हार, पालने वाला, बतदरीज यानी स्टेप बाय स्टेप परवरिश करने वाला, बचपन से लेकर पचपन और अखीर तक पालने वाला, तमाम ज़रूरतों को पूरा करने वाला, जब इस लफ्ज़ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कुछ मांगा जाता है अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं। रिवायत में आता है कि जब तीन मरतबा कोई बंदा या रब कहता है तो अल्लाह ताला जवाब में फरमाते हैं, बंदे मांग, तू क्या मांगता है, जो चाहिएगा मिलेगा क्योंकि तूने मुझे रब कहा। इसी तरह अल्लाह का लफ्ज़ है, हम अपनी दुआओं में अल्लाह ही अल्लाह ए अल्लाह ए अल्लाह, ये भी रिवायत में आता है कि जब बंदा तीन मरतबा अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह कहकर अल्लाह को पुकारता है फिर जो दुआ मांगता है अल्लाह ताला वो दुआ भी कबूल कर लेते हैं। अब ईमान वालों का शेवा ये है कि हर चीज़ में सुबह शाम, रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में, खलवत में और जलवत में, छोटे काम में बड़े काम में, काम हो या ना हो, हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करें, उसका कनेक्शन अल्लाह ताला के साथ मजबूत रहे। और ये सिफत अल्लाह ताला ने कुरान में भी नकल की है कि मेरे महबूब बंदे वो हैं, चौथे सिपारे के अंदर अल्लाह ताला ने वो आयत करीमा नाज़िल फरमाई है, इन नफी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب, कि अकलमंद लोग कौन हैं, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, कि अकलमंद लोग वो हैं जो मुझे याद करते हैं खड़े खड़े, ताजिर आदमी है, कारोबार में अभी लेन देन चल रहा है, ग्राहक खड़े हैं, दे रहा है, खड़ा है, लेकिन खड़े खड़े अल्लाह को याद कर रहा है। एक मामूली आदमी लारी लेके निकला है, कोई चीज़ बेच रहा है तो दो पांच मरतबा अपने सामान की आवाज़ लगा दी, केले 20 रुपये दर्जन, फिर जब ठंडा हो तो वहाँ पर अल्लाह को याद कर ले खड़े खड़े। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अकलमंद लोग हैं जो हर पोजिशन में मुझे याद करते हैं, अल्लज़ीन यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन वक़ऊदन, बैठे बैठे भी मुझे याद करते, गाड़ी चलाने वाला सीट पर बैठे बैठे अल्लाह को याद कर, यहाँ बैठने वाला बैठकर अल्लाह को याद कर, मजलिस में शुरू में और अखीर में अल्लाह का जिक्र हो जाए, कम से कम अखीर में वो मजलिस के ख़त्म होने की दुआ पढ़ ली जाए तो ये मजलिस हमारे लिए वबाल नहीं बने, क्योंकि मजलिसों में कुछ उल्टी सीधी बातें हो जाती हैं, लगभग बेकार की काम की बातें हो जाती हैं। तो हर पोजिशन में अल्लाह ताला को याद कर, वादा जुनूबी पहलू के बल लेते लेते, भाई अस्पतालों में जो लोग लेते हैं वो तो अल्लाह को याद करते ही हैं, करवट बदलते बदलते अल्लाह ये अल्लाह कर रहे हैं, लेकिन तंदुरुस्त आदमी भी घर पर भी नरम गरम गद्दे पर सोकर अल्लाह को याद करे थोड़ी देर। इसीलिए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात में ये हैं कि हुजूर जब लेटने के वास्ते आते हैं सोने के वास्ते तो लेट जाते और लेट कर फिर कुरान करीम की आखिरी आयतें पढ़ते थे और फिर दम करके सोते थे, ये लेते लेते अल्लाह का दिन। तो मोमिन का शिवा और उसका काम ये है, चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते लेटते सोते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करता रहे। अल्लाह को याद करेंगे उसके समरात उसके फ़ायदे दुनिया और आखिरत में नसीब होंगे। हदीस में आता है कि बंदा तीन मरतबा कहता है अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, कि अल्लाह मुझे जहन्नम से नजात अता फरमा, अल्लाह से कहता है। तो हदीस में है कि जहन्नम खुद कहती है अल्लाह ताला से कि अल्लाह इसको मुझसे बचा ले। भाई हमारी दुआ तो हम गुनहगार हैं कबूल होगी नहीं होगी ऐसा हमें टेंशन रहता, लेकिन जहन्नम ने तो कोई गुनाह नहीं किया ना। अब जब वो खुद सिफारिश करेगी अल्लाह ताला से कि अल्लाह तेरे इस बंदे को मुझसे बचा ले, तो फिर अल्लाह ताला उसकी बात तो सुनेंगे कि नहीं सुनेंगे। तो जब भी अल्लाह के नाम से, रब के नाम से अल्लाह को पुकारा जाता है ये पुकार बेकार नहीं जाती है, बल्कि अल्लाह का जिक्र तो लड़ाई के मैदान में भी करने का हुक्म है।
और दिक्रता फज़कुरुल्लाह दिक्रन कसीरा, कसीर मिकदार में अल्लाह का जिक्र करो। वहां भी जब आप सफ में खड़े हैं, जान की बाजी आप लगाकर खड़े हैं, आपको मालूम नहीं कि अभी आप शहीद हो जाएंगे या नतीजा क्या होगा, लेकिन वहां भी अल्लाह ताला का हुक्म है मुझे याद करो। जिक्रन कसीरा कहा, और ज्यादा याद करो, उससे तमाम काम आसान हो जाएंगे। तो हम भी अपने कारोबार में, कामकाज में रहते हुए भी थोड़ी थोड़ी देर में अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद करें। अगर ये हमारा हाल हो गया तो बंदा बाजार में रहकर, मजलिसों में रहकर भी उसका कनेक्शन होगा अल्लाह ताला के साथ। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह के खास बंदे ऐसे होते हैं कि वो अल्लाह का इतना जिक्र फरमाते हैं, इतना जिक्र करते हैं कि देखने वाले यूं कहें कि ये तो दीवाना है, इसको तो कोई दूसरा काम ही नहीं। इतना जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत का हमारी ज़िंदगी में होना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं अपने इन बंदों से भी गाफिल नहीं हूँ, बेखबर नहीं हूँ, उनको भी मैं बहुत नवाजूंगा। और मेरे इन बंदों की खूबियाँ ये हैं कि वो कहते हैं रब्बना इन्ना आमन्ना, ए हमारे रब हम मुसलमान हो गए, मोमिन हो गए, फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, अब इससे पहले हमसे जो गुनाह हो गए वो तो माफ़ कर। इसकी हकीकत तो सहाबा किराम को मालूम है कि जब ये अल्फाज वो कह रहे थे उससे पहले उनसे कितने कैसे कैसे काम हुए थे जब तक इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे। किसी ने जिंदा छोटी बच्ची को दफन कर दिया था, किसी ने 300-300 साल चलने वाली लड़ाइयों में हिस्सा लिया था, किसी ने कमज़ोर को दबाया था, ऐसी पोजिशन वाले लोग होते थे। ये लोग बोलते थे रब्बना आमन्ना, हम मुसलमान हो गए, मोमिन हो गए, फ़ग़फ़िर लना, हम भी बोलें कि अल्लाह हम अपने ईमान की तजदीद करते हैं, हमारे हम फिर से कलमा पढ़ रहे हैं, हमारे गुनाहों को अपने फजल से माफ़ फरमा। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन ईमान वालों की कुछ और सिफतें बयान, तो वो कैसे आते हैं, अस्साबिरीन, सब्र करने वाले। सब्र का लफ्ज कुरान में बहुत जगह इस्तेमाल हुआ है। सब्र की बात जब हमारे कान में आती है तो हम ये समझते हैं कि कोई मुसीबत आ गई और सब्र किया उसका नाम सब्र है, तो ये तो सब्र है ही, लेकिन सब्र की डेफिनेशन बहुत वसी है, बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर दाखिल हैं। आप नौजवान हैं, कॉलेज जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, गैर लोगों का माहौल है, कोई दाढ़ी वाला नहीं है आपके सिवा, आपने दाढ़ी रखी है, या आप बस में ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं और आपकी दाढ़ी की वजह से दूसरे लोग आपकी मजाक उड़ा रहे हैं और उसको आप बर्दाश्त कर रहे हैं, ये भी सब्र में दाखिल है। और इस पर भी अल्लाह ताला बहुत सवाब दें, बल्कि ऐसे लोगों के साथ इन्नल्लाह माअस साबिरीन, सब्र से किसी का नाम नहीं है कि कोई मर गया ना आपने सब्र किया, ये भी सब्र में दाखिल है। सब नौजवान हैं, दोस्त हैं, कोई मौका आ गया शादी वगैरह का, सब प्लानिंग बना रहे हैं कि ये करेंगे वो करेंगे, एक अल्लाह का बंदा कहता है कि मैं इन गुनाहों में शामिल नहीं हूँ, अब वो उसका मजाक उड़ाते हैं कि ये बहुत दीनदार बन गया, देखो बहुत सुधर गया, सूफी बन गया। आप उस वक्त सब्र के साथ अपनी बात पर जमे रहते हैं कि हाँ अल्लाह ने तौफीक दी है, मैं गुनाह नहीं करूँगा और मैं तुमको भी दावत देता हूँ तुम भी गुनाह मत करो, अब वो मजाक उड़ाते हैं, ये जमा रहता है, ये भी साबिरीन में से, ये भी सब्र है, इस पर भी अल्लाह ताला बेशुमार अजर व सवाब अता फरमाएंगे। इसी तरह ख्वाहिशात पर अपने आप को बचाना, ख्वाहिशात से, नफसानी ख्वाहिशात तकाजे हैं, बदनजरी का तकाजा है कि भाई औरतों का तोला आ रहा है ज़रा देख लें, लेकिन आपने अपने नफ्स पर कंट्रोल किया कि नहीं, देखने से क्या फ़ायदा होगा, अल्लाह नाराज़ हो जाएंगे, गुनाह होगा, ये लज्जत तो वक्ती है थोड़ी देर के लिए, वो तो हमेशा का गुनाह, अपने आप को बचाया, ये भी सब्र में दाखिल है। तो एक सिफत है सब्र करने वाले, दूसरी सिफत है वस्सादिकीन, सच बोलने वाले, ईमान वाले कभी झूठ नहीं बोलते, ईमान वाले कभी झूठ नहीं बोलते। जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है उसका मफ़हूम है कि मोमिन के अंदर चोरी की आदत हो सकती है, दूसरी बुराइयों की आदत हो सकती है, लेकिन मोमिन कभी झूठ नहीं बोलता और मोमिन बुजदिल नहीं होता। झूठ
अब जूत को आज के दौर में एक आर्ट और कला समझी जाती है कि क्या कला इसके अंदर है, अच्छे खासे आदमियों को डिब्बे में उतार देता है। ये कोई कला नहीं है, ये कोई आर्ट नहीं है। जूत तो कबीरा गुनाहों में से एक बड़ा गुना है, और ईमान वाले कभी झूठ नहीं बोलते, सच को पकड़े रहते हैं। चाहे वक्ती तौर पर सच बोलने की वजह से ताल्लुकात किसी से खराब होते हों, कोई नाराज होता हो, लेकिन सच पर जमे रहे, या खुद का नुकसान होता हो। हदीस में एक वाक्य लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे, तशरीफ फरमा थे, एक सहाबी आए, मुसलमान थे, सहाबी थे रज़ी अल्लाह तआला, और सबके सामने कह रहे हैं कि हुजूर मुझसे गुनाह हो गया है। गुनाह करते किसी ने नहीं देखा था, ये खुद आकर कह रहे हैं, और गुनाह भी कौन सा हुआ है, जीनाकारी हो गए। देखो सहाबा किराम से ये काम हुए क्योंकि अमली उसकी सजाएं क्या है और क्या करना है वो उम्मत के सामने आ जाए। अगर उनसे गुनाह न होते तो उसकी जो सजा कैसे नाफिज करनी है वो उम्मत को पता नहीं चलता। और भी बहुत सारी हिकमत है। याए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि हुजूर मुझसे जीना हो गया, मुझ पर शरीयत की सजा नाफिज कीजिए। और इनको मालूम है कि शरीयत की सजा क्या है। कुंवारा गैर शादीशुदा मर्द और औरत अगर ये काम करे तो उनको कोरे लगाए जाते हैं, 80 कोरे। और अगर शादीशुदा मर्द और औरत ये काम करे, जीनाकारी करे, मुंह काला करे, तो उनको तो खद्दा खोद कर खड़े किए जाएंगे और फिर पत्थरों के जरिए उनको मार दिया जाएगा। जब ये सजाएं सुनते हैं तो गैर मुस्लिमों की तरफ से बहुत एतराजात होते हैं कि कितने सख्त हैं नहीं। लेकिन जब मासूम मासूम बच्चियों पर बलात्कार होता है, उनकी जानें ले ली जाती, इज्जतें लूटी जाती है, घर वीरान कर दिए जाते हैं, तब उनकी जुबान पर भी ये आता है कि ऐसों को तो फांसी होनी चाहिए। बल्कि यहाँ तक आया था, अखबार में भी आया था कि ऐसों के लिए तो इस्लामी सजा बराबर है। इसमें इबरत है। मान लो कि अगर बस्ती में एक आदमी को ऐसी सजा मिली, फिर किसी की हिम्मत होती ऐसा काम करने, जिंदगी भर नहीं हो, सिर्फ खाली खाली कलम में बनाने से और कानून लाने से कहीं होता नहीं। ग्राउंड पर उसको नाफिज करना पड़ता है, मैदान पर उसको उतारना पड़ता है। वो सहाबी जानते थे कि मेरी सजा क्या है, मुझे मार दिया जाएगा पत्थरों से, खद्दा खोद कर खड़ा किया जाएगा, फिर भी हूँ। अच्छा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, क्योंकि वो सहाबी के सामने कोई गवाह तो था नहीं, मुकदमा कोई और लेकर नहीं आया था, ये खुद कह रहे थे और गवाह है नहीं, और इन सजाओं के लिए गवाही बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने जब हुजूर के सामने आकर ये बात कही तो हुजूर ने अपना चेहरा मुबारक फेर लिया कि ये चला जावे और सजा से बच जावे, कोई गवाह नहीं है इसके खिलाफ। लेकिन इनको आखिरत की फिक्र थी, हुजूर ने इधर चेहरा घुमाया, ये इधर आए, कहा हुजूर मुझे पाक कीजिए, मुझसे गुनाह हो गया। ये सच्चाई, हम तो करके उसको छुपाते, ये तो खुद इकरार करने पहुंचे थे, ये होती है सच्चाई। हुजूर ने वापस चेहरा घुमा लिया, वो इधर आए, हुजूर मुझसे गुनाह हुआ है। हुजूर ने उनसे पहला सवाल किया, 3 बार उन्होंने जब इसरार किया तो 4थी बार हुजूर कह रहे हैं देखो ये कहीं पागल तो नहीं हो गए, दिमाग तो ठिकाने हैं, ये क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हुजूर खुदा की कसम मैं पागल नहीं हूँ, मैं सही सलामत हूँ, सही सालिम हूँ, लेकिन मुझसे गुनाह हो गया है, आप सजा नाफिस कीजिए। हुजूर ने फिर कहा शरीयत भी नहीं चाहती कि छोटी मोटी बातों पर पकड़ हो, ये कोई ट्रैफिक पुलिस वाला मामला नहीं है कि बस पकड़े गए तो आप देने पड़ेंगे, मैंने आपको देख लिया बस, नहीं, यहाँ तो बाद में भी मौका मिलता है अगर सुधर जाओ। कहा कि मुझसे गुनाह हुआ है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो तुमने जीना नहीं किया होगा, कई शहवत के गलबे में आकर मुमकिन है किसी औरत को छू लिया होगा, पकड़ लिया होगा, बोसा दे दिया होगा, किस कर ली होगी, तुमने जीना नहीं किया। हुजूर पक्का कर रहे थे कि बात क्या है। सहाबी कहते नहीं हुजूर मुझसे जीना हो गया है, आप सजा नाफिस कीजिए। फिर जब बात पक्की हो गई, इन्होंने इनकार किया कि मैंने सब जीनाकारी ही हुई है मुझसे, सिर्फ बोसा वगैरह नहीं हुआ है। कहा ठीक है, हुजूर ने सहाबा किराम से फरमाया कि इनको ले जाओ और सजा नाफिस करो, खद्दा खोदो
और पत्थरों से इनका मामला तमाम करो, पत्थर मार मार ये ले गए और उनको सजा दी गई। वो तो इस दुनिया से रुखसत हो गए। वापसी में जब सहाबा किराम आ रहे थे तो एक सहाबी की ज़ुबान पर ये बात आई कि ये मौत बुरी है, ये कोई अच्छी मौत हुई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची, एक सहाबी ऐसा बोले तो हुजूर ने कहा, हुजूर गुस्से में आ गए, कौन बोला, इधर आओ। आए, कहा कि अल्लाह के बंदे, जिस पर सजा नाफिस की गई उसने ऐसी तोबा की थी कि अगर पूरा मदीना गुनाह करे तो अभी उसकी तोबा पूरे मदीने के लिए काफी हो जाए, ऐसी उसने तोबा की। इस वाक्य में हमारे लिए मसला, अस्सादिकीन, ईमान वाले हमेशा सच्चे होते, किसी को राजी करने के वास्ते उसकी हाँ में हाँ ना मिलाए। जो मामला है वो है, जो बात कहने की है कहे, वक्ती तौर पर नुकसान होता हो तो हो। आजकल क्या दोस्ती देखी जाती, ताल्लुकात देखे जाते हैं, और हिकमत के नाम से, असल तो बुजदिली है, हिकमत नहीं है, हिकमत के नाम से खामोश हो जाते, कोई बोलता नहीं, कोई मैदान में आता नहीं। लेकिन सच्चे जो ईमान वाले हैं उनका ये काम नहीं है, वो सच्ची बात बोलकर रहते हैं। तो दूसरी सिफत ईमान वालों की, पहला था सब्र करने वाले, दूसरा है सच बोलने वाले। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सिद्दीक क्यों कहा जाता है, सिद्दीक यानी सच्चा, कि वो ईमान लाने से पहले भी कभी झूठ नहीं बोले, ईमान लाने से पहले भी कभी झूठ नहीं बोले। और जब हुजूर ने शुरुआत में दावा किया कि मैं मेराज में जाकर आया, मेराज का सफ़र हुआ, हालांकि ये जो हिस्ट्री हम सुनते हैं मेराज की बिल्कुल अनोखी है, लेकिन चूँकि हमारा तो ईमान अल्लाह पर है और अल्लाह की ताकत को हम मानते हैं, इसलिए हमें इतना ताज्जुब नहीं हुआ। लेकिन जो नहीं मानते थे वो सिद्दीक अकबर के पास आए रज़ी अल्लाह तआला और कहने लगे, ये तुम जो मोहम्मद के साथ घूमते हो वो यूँ कहते हैं कि मैं रात को मक्का से गया बैतुल मुकद्दस यानी फ़लस्तीन, फिर वहाँ से सातों आसमान पर गया, मैं सुबह होने से पहले आ भी गया। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अगर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहते हैं तो सच है, क्योंकि वो कभी झूठ बोलते हैं। वहाँ से आपको सिद्दीक का खिताब मिला, सिद्दीक का लकब मिला, और वैसे भी ईमान लाने से पहले भी कभी भी सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने झूठ नहीं बोला। एक और सिफत ईमान वालों की बयान की है, वल क़ानितीन, नमाज इबादत वगैरह में खुशू वाले, बिल्कुल इत्मीनान और ध्यान के साथ इबादतों को अंजाम देने वाले, ये हैं अल्लाह ताला के खास बंदे। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उनसे बेखबर नहीं हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़िया, हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने भी तो लिखा है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तीर लगा। अब उसके निकालने का मसला है कि कैसे निकाले, तो आपका जो गुलाम था उसने मशवरा दिया कि अभी मत निकालो, हजरत जब नमाज के लिए खड़े हो तब निकाल लेना। इसका रीज़न क्या, नमाज में क्यों निकाल? कहा कि नमाज में इसलिए कि नमाज में जब अल्लाह के सामने खड़े होते हैं तो कांप जाते हैं हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला, और जब आदमी कांपेगा तो उसका जिस्म क्या हो जाएगा, ढीला हो जाता है, नरम हो जाता है, बॉडी पर उसकी जो पकड़ होती है वो कमज़ोर पड़ जाती है। तो कहा जब नमाज में वो कांपने लगते हैं उस वक्त आप वो तीर निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा, ये होता था उनकी नमाज का खुशू। और एक हम है कि खड़े हैं तो खड़े खड़े देख लेते हैं कि सजदे की जगह पर कुछ पड़ा है, मैं सजदे में जाऊंगा तो टोपी पर लग जाएगा और डब्बा पड़ जाएगा टोपी पर, कियाम से ही हमारा हिसाब होता है, तो बाल या कुछ पड़ा है मैं सजदे में जाऊँगा टोपी पर लग जाएगा, या चींटी जा रही है कुछ कीड़ा है जीवड़ा है वो लग जाए, या धूल है और आज जुम्मा थी अभी प्रेस करके कपड़े पहन के आया हूँ, तो जाने से पहले तो उसको साफ कर ले। कुछ लोग ऐसे भी आते हैं कि पूरा हाथ ज़मीन पर रखना गवारा नहीं करते, क्योंकि फिर सब जगह मिट्टी लग जाएगी। अब नमाज में भी हम इतना हिसाब लगाते हैं तो हमारे खुशू और खुजू का मसला क्या होगा? कुछ लोग बैठ गए कायदे में, फिर याद आया कि पीछे का हिस्सा अगर दब गया पैरों में तो जो प्रेस की है अस्त्री की है वो सब तितर बितर हो जाएगी, तो फिर थोड़े ऊंचे होते वो पीछे का हिस्सा निकालते कायदे में बैठने के बाद।
तो इनका ध्यान भी नमाज में का है, उसकी प्रेस के ऊपर है, तो उसके ऊपर फर्क नहीं आएगा। ये है हमारा कुछ। और एक वो होते थे कि नमाज की हालत में उनको कुछ पता ही नहीं चलता था, सिर्फ अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें ये हुक्म दिया कि ऐसी नमाज पढ़ो कि गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो नमाज में, कि मेरे सामने अल्लाह है। और जब सामने अल्लाह हो तो फिर हमें का बड़े से बड़ा आदमी भी तजर्बा होगा आप सबको, किसी जज के सामने पहुंच गए अदालत में तो कहने से पहले बाहर से ही मोबाइल तो बंद साइलेंट कर देता है, और जज साहब के सामने बिल्कुल अदब से खड़ा रहता, खुजली आ गए तो भी नहीं खुजला था। हालांकि जज का पोजीशन ज़्यादातर हमारे यहाँ वो है जो खड़े खड़े पेशाब करने वाले बेचारे, लेकिन वहाँ पूरे अदब के साथ, और यहाँ अल्लाह के सामने है। थोड़ी देर होती फिर ये चालू होता था, कहा कि अल्लाह के ओरिजिनल जो बंदे हैं उनका ये काम नहीं है। और कोई भी इबादत खुशू खुशू के साथ अदा करनी है, इखलास और लिल्लाहियत के साथ अदा करनी है। हुजूर ने फरमाया कि इस तरह इबादत करो, इस तरह नमाज करो, गोया आप अल्लाह को देख रहे हैं। और अगर ये पोजीशन नहीं बनती है तो कम से कम ये कोशिश करो कि अल्लाह मुझे देख रहा है। किसी जगह लिख दिया हो हम देख ले कि भाई आप सीसीटीवी कैमरे की नज़र में है, तो आदमी वहाँ उल्टी सीधी हरकत नहीं करता, क्योंकि भाई कैमरे में दिख रहा। और यहाँ अल्लाह देख रहा तो भी उल्टी सीधी हरकत करा करता है। तो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से दूर करके सुधार लाने की ज़रूरत है। अपने ईमान को आगे बढ़ाएंगे तो ईमान हमारा मुकम्मल होगा, तकमील तो होगी, मजबूत तो होगा। एक और सिफत अल्लाह ताला ने बयान फरमाई, वल मुनफिकीन, मेरे जो खास बंदे हैं जिनसे मैं बेखबर और गाफिल नहीं हूँ और मैं बहुत नवाजने वाला हूँ, वो है जो मेरे रास्ते में बहुत खर्च करते हैं। सहाबा किराम एक एक बैठक में कितना खर्च करते थे, और वो भी सिर्फ अल्लाह के लिए। ये महत्व की चीज़, महान चीज़ें हैं कि खर्च करना भी अल्लाह के लिए। शर्मा शर्मी में, देखा देखी में खर्च करने का कोई फायदा नहीं, वहाँ नुकसान डबल है कि माल भी जाएगा और ऊपर गुना होगा। उसने ये लिखवाया इतना तो मैं भी लिखवा दूँ, मेरा भी ग्रुप पर नाम आ जाए कि भाई इसकी तरफ से भी इतना, इसकी तरफ से भी इतना। ये चीज़ें गलत, इसमें सुधार लाने की ज़रूरत है। और ख़ास किसी को अच्छा लगाने के लिए मत दो, मेरी तरफ से भी लिख लो, मेरी तरफ से भी लिख लो, मेरी तरफ से भी लिख लो, और व्हाट्सएप ग्रुप पर फिर लिस्ट में अपना नाम आए, ये कोई काम आने वाला नहीं। बन मुट्ठी दे दो, बन मुट्ठी दे दो, और आखिरत के बैंक में अपनी नेकियों को जमा करवा दो, खेल ख़त्म हो गया। सहाबा किराम का काम तो क्या था, पता भी नहीं चलता था कि कौन देकर चला गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के औलाद हज़रत हसन और हुसैन, वो खुद और उनके औलाद में भी ऐसे लोग पैदा हुए कि जब वो मर गए, इंतकाल हुआ, तब पता चला कि बस्ती में से 100 घर इनके पैसों से चलते थे। उनके मरने के बाद पता चला 100 घराने इनके पैसों से, इनके खर्चों से चलते थे। तो खर्च भी करें अल्लाह के वास्ते। एक और सिफत, वल मुस्तगफिरीन बिल असहार, सुबह के वक्त इस्तिगफार करने वाले होते हैं अल्लाह के बंदे। और सुबह के वक्त इस्तिगफार करना, उसकी तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बहुत तवज्जो होती है, क्योंकि रोज़ाना रात के आखिरी पहर यानी सुबह सारिक से पहले पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का खास नुज़ूल होता है आसमान दुनिया पर, पहले आसमान, और अल्लाह की तरफ से ऐलानात होते हैं, हल मिन मुस्तगफिरिन, है कोई इस्तिगफार करने वाला कि मैं उसको माफ़ कर दूँ। सहाबा किराम रात भर तहज्जुद की नमाज पढ़ते थे, कुरान की तिलावत करते थे, और सुबह सादिक से पहले पहले इस्तिगफार में मशगूल हो जाते थे। अभी तो हमें अलग से उठने की ज़रूरत नहीं है, सहरी के लिए उठ ही रहे हैं, 2-4 रकात तहज्जुद भी पढ़ लें और उसके बाद 5-10 मिनट इस्तिगफार अलग से करें। पेशर इस्तिगफार में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे तमाम मसाइल का हल रखा है। रोज़ी में तंगी हो, इस्तिगफार करो।
आपका बॉस नाराज हो गया है, इस्तिग़फ़ार करो। नौकरी पर खतरा है, इस्तिग़फ़ार करो। बारिश का मसला है, इस्तिग़फ़ार करो। पैदावार का मसला है, इस्तिग़फ़ार करो। महंगाई का प्रॉब्लम है, इस्तिग़फ़ार करो। औलाद की शादी का मसला है, इस्तिग़फ़ार करो। औलाद की ज़रूरत है, इस्तिग़फ़ार करो। ये तमाम बातें अल्लाह ताला ने ही कुरान में फरमाई, जिससे उलमा ने मफहूम निकाला कि तकरीबन सारे मसाइल का हल इस्तिग़फ़ार में। सूरह नूह के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़कुल तस्तग़फिरु रब्बकुम, के नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो, इन्नहु काना गफ्फारा, वो बहुत माफ़ करने वाला है, बख्शने वाला है। युरसिलु समा अलैकुम मिदरारा, बारिश नहीं हो रही थी नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में, कहत सारी थी, कहा इस्तिग़फ़ार करो, आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा। तो बारिश लानी है तो इस्तिग़फ़ार करो। वयुमदिदकुम बिअमवालिन वबनीन, अल्लाह ताला तुमको औलाद भी देगा और माल भी देगा। तो माल चाहिए, इस्तिग़फ़ार करो। औलाद की कसरत चाहते हो, इस्तिग़फ़ार करो। वयजअल लकुम जन्नात, खेती बाड़ी चाहिए, इस्तिग़फ़ार करो। वयजअल लकुम अनहारा, पानी की फरावानी चाहिए, इस्तिग़फ़ार। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास अलग अलग लोग आए कि हजरत ये परेशानी है, कोई वजीफ़ा बताए, कहा इस्तिग़फ़ार करो। दूसरा आया, ये है, इस्तिग़फ़ार करो। तीसरा ये प्रॉब्लम है, इस्तिग़फ़ार करो। सबको इस्तिग़फ़ार। तो एक साथी ने पूछा कि जो आवे उसको एक ही तावीज़ दे रहे, इस्तिग़फ़ार इस्तिग़फ़ार, कहा कि मैं नहीं कहता, कुरान कह रहा है, फिर ये आयतें पढ़कर सुनाए। इस्तिग़फ़ार के बहुत सारे अलग अलग कलिमात हदीस में मनकूल है। एक ये है, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत, खलक़तनी व अना अब्दुक व अना अला अहदिका व वादिका मस्ततअतु, अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु, अबू लक बिनिअमतिक अलैय व अबू लक बिदंबि फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्ला अंत। और इतने लंबे इस्तिग़फ़ार याद नहीं रहते हैं तो अस्तग़फ़िरुल्लाह, और पढ़ने में उसके जो हरूफ़ है उसको सही अदा कीजिए। आप खटाखट तस्बीह गिरा रहे हैं, डाले अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ऐसा मत करिए, इत्मीनान से करिए। 1000 पढ़ते हो तो 500 पर आ जाइए, लेकिन पहले उसको सही पढ़िए, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, सेहत के साथ तमाम दुआएँ कलिमात सब इत्मीनान से सही सही हरूफ़ की अदायगी के साथ अदा कीजिए। तो ये निशानियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाई हैं ईमान वालों की। सब्र करने वाले होते हैं, खुशू के साथ इबादतें करने वाले होते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले होते हैं, सुबह के वक्त इस्तिग़फ़ार करने वाले होते हैं, अल्लाह ताला उनको दुनिया में भी नवाजेंगे और आखिरत में भी नवाजेंगे। तो आज का सबक बिल्कुल आसान है, उसका खुलासा कि अपने ईमान की तकमील के लिए इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लाओ। ईमान में अगर आगे बढ़ना है, मजबूती चाहिए, तकमील चाहिए, कामिल ईमान चाहिए, तो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लाओ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कई सुनी बातों पर गहने सुने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।